गाइस अभी ऊपर तो आए हैं अभी देखने की वजह से एक से एक वॉशिंग मशीन है वैसे इधर। वेलकम बैक टू न्यू एपिसोड। आज का दिन कैसा रहता, आज का दिन मेरे साथ कैसा गुजरता आप देखते रहिए शंकर ऑफिशियल बॉक्स स्पेस। अभी फिलहाल सुबह के बजे 6:30। अभी मेरी बहन तो नीचे चले गई, शॉप खोली गई। अभी अपन जाके शॉप खोलते हैं, अपन मतलब खोल दी ऑलरेडी, अपन जाके गिराक करेंगे। अभी घर वाले तो सब जने सो गए। मेरी बहन क्या होगा क्या है कि अदन बोल के मेरे साथ आ गए। वो सुबह में सुबह सुबह आके उन्होंने गिराक करती बोली फिलहाल मौसम बढ़िया है guys। चलो जाते हैं अपन नीचे। ये नीचे तो आ गया फिलहाल। मौसम तो ठंडा है guys, अभी भी ठंडे हवा चल रहा है यहाँ पे अभी। देखो ठंडा हवा, अभी तक धूप भी नहीं निकला है, इतना ठंडा है। मतलब अंकल बोल रहे guys। क्या बोल रहे बोले तो मतलब मेरी बहन को कुछ तकलीफ नहीं रहता अभी। मतलब यहाँ पे पानी पानी का कैन था ना अपना, बॉटल बड़ा वाला। अभी रहते धूप में बैठना, हर एक चीज करना। धूप में बैठता था, ठंड में बैठता था। वो ठंड में बैठने का नहीं रहता, धूप में बैठने का नहीं रहता। अच्छा शौक के लिए ना क्यों बोल रहे हो अभी। ठंडा है जैसे ठंडी लग रहा है मुझे भी। एक अच्छा सा धूप निकले था, काला की सुलेंगे नहीं था, धूप में जाके बैठ सकते। फिलहाल जाता हूँ शॉप कर, मेरी बहन गिराक कर रही है। चलो जाएंगे अपन भी, करेंगे गिराक। इस मेरी बहन सुबह सुबह उठ के गिराक कर रही है, तो मालूम चलना गाइस। बाप रे, देखो गाइस इधर अच्छा सा धूप निकला, हल्का सी धूप निकली हुई है वहां पे। चलो देखो गाइस मेरी बहन गिराक कर रही है। सुबह दूध की पैकेट भी आ गया। मस्त तरीके। चलो अभी आज का दिन शुरुआत करते हैं मेरे शौक से गाइस। कैसा चलता देखिए। फिलहाल गाइस अभी पूरा दूध की पैकेट पूरा जमा कर रहे हैं। जमाना हो गया, अभी फिलहाल सेट करके एक तरफ गिन के एक तरफ लगा देता हूँ गाइस। फाइनली ऊपर तो आया। फिलहाल मेरी मम्मी नाश्ता में बनाई चपाती और टमाटर की सब्जी है अपन खाते। मेरी बहन काम की जा रही कर। कहाँ जा रही वर्षा? घूमने। कहाँ पे? मंदिर। कौन सा मंदिर? कब बात है जाके? शॉप कौन संभालते वर्षा? शॉप कौन संभालते बेटे? हाँ आज एक ही दिन संभाले। आज एक ही दिन है? आज एक ही दिन संभालना। हाँ होशियारी गाइस। अभी फिलहाल मेरी बहन नहा धो के चलती है अपन हाली है कुछ। पापा तो संभाल रहे अभी शॉप। के रेडी हो चुका हूँ, अभी फिलहाल मैं मंदिर जा रहा हूँ। मेरी बहन बलगम पे जा रही है। मैं फिलहाल मैं महादेव का मंदिर पे जा रहा हूँ। वर्षा बलगम पे जा रही है, हमारी बहन तैयार हो। फिलहाल फिलहाल मौसम तो बढ़िया है। फिलहाल में बस अच्छा सा धूप निकला गया, आज अच्छा सा धूप निकला। अभी जाता हूँ मंदिर। कब तक आती वर्षा मंदिर जाके? नहीं मालूम। अभी मंदिर को जा रही है। इसकी शादी हो जाना, जल्दी प्रेयर करो। इसकी शादी में हम लोग नाचेंगे। फिलहाल मेरी बहन आज बलगम पेट जा रही है, इसमें महादेव मंदिर जाओ। उसको बस स्टॉप तक ड्रॉप सब भगवान एक ही है। मैं बस स्टॉप तक ड्रॉप करता हूँ कैसे जाते अभी। मैं मंदिर जाता हूँ, बलगम पेट जाते हैं पापा भी
अभी पापा का गाड़ी लेके चल जाता हूँ इसमें। फिलहाल तो धूप तो बढ़िया है गैस, आज तो धूप मस्त निकला है। आज कुछ अच्छा दिन है बोल के बोल रही थी क्योंकि मेरी मम्मी सुबह से लग गई मेरे पीछे, मंदिर जा मंदिर जा मंदिर जा। हर्षा एक बार पापा की गाड़ी का चाबी लेके आओ। हर्षा चाबी लेके आओ, पापा की गाड़ी का चाबी। सुबह से लगी हुई गई मेरी मम्मी। आज जा रहा हूँ मंदिर में, आज महादेव के मंदिर जाने वाला हूँ। धूप तो बढ़िया निकले आज। फाइनली मैं मंदिर तो पहुंच गया। आज ज्यादा भीड़ है गई। तो बोला ना आज कुछ खास है, कहते मेरी मम्मी सुबह से बोल रही थी। फिलहाल अपन दर्शन कर लेते हैं महादेव के जाके। तो क्या कैस अभी यहाँ पे कुछ सामान ऑर्डर करे थे पापा, अभी ऑयल का पैकेट भी आ गया। फिलहाल अपन जाके पानी भी, यस, पानी भी आ गया, सब कुछ आ गया। अभी अपन क्या क्या मटेरियल है देख लेते हैं। सब कुछ आ गया, गोल्ड ड्रॉप नहीं था। फिलहाल अभी स्टॉक जमाएंगे अपन। मैं एक्चुअली बोला था ना, मेरा फोन छूट गया बोल के इसको, अभी उसको बनाने के लिए तैयार हो गए। अभी राजाना में निकलते हैं अपन शोरूम को। मतलब इंश्योरेंस है मेरा फोन का, अगर देखेंगे उधर क्या होगा अभी बात करके देखेंगे। अगर फोन एक्सचेंज होगा तो एक्सचेंज कर लेंगे, अगर कुछ डिस्प्ले बना के देते बोले तो अपन करा लेंगे। गैस कितना खर्चा आता कि वो भी जाके देखता हूँ। पहले गए अपन बजाज शोरूम को, तो आ गया इलेक्ट्रॉनिक राजाना में दीदी के साथ आया, मतलब वॉशिंग मशीन लेने वाले कहते गए राजाना। अभी अपन भी फोन का इंश्योरेंस एक बार बता देंगे। गाइस अभी ऊपर तो आए, अभी देखने की वजह से एक से एक वॉशिंग मशीन है वैसे इधर। सैमसंग ऑटोमेटिक, एलजी के। हमारी दीदी को कौन सा पसंद आता कि देखता ऑटोमेटिक। राजा ना ऑटोमेटिक लेना चाह रहे, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन देख रहे गाइस। अभी मेरा फोन का भी बता लेता हूँ, ले रहे चेक कर रहे गाइस कौन सा फाइनल करते। बहुत कुछ है गाइस यहाँ पे। हमारे घर में यहाँ पे एलजी का है गाइस, एलजी का ऑटोमेटिक। ऐसे ही रहता कुछ पीस, फिर अभी बदल गए, डिजाइनिंग पूरा चेंज हो गया। एलजी का मस्त रहता, ऐसा रहता पीस केस। हाँ ये से रहता, देखो वैसा ऐसा सेटिंग रहता हमारा सेम एस्टिस। बोलता हूँ राजा ना कोई ट्राई करो बोल के, मतलब मस्त रहता था। स्मूथ रहता, ऑटोमेटिक सूख जाते, मस्त रहते, फीचर्स भी मस्त रहता। अभी वहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं फाइनल कर। अभी वहाँ पे तो अभी कुछ भी अच्छा प्राइस तो नहीं बोल रहे थे गए, अभी ज्यादा प्राइस बोल रहे तो अपने जान पहचान के जा रहे राजाना को पहचान के। फाइनली अपन वॉशिंग मशीन बुक कर दिया, अभी फिलहाल अपन खाते अभी। हेलो सभी घर को तो आगे वॉशिंग मशीन भी बुक हो गया गैस। सुराराम में जाके बुक करके आए। राजाना में मेरा फोन के बारे में पूछा गैस, कस्टमर केयर से बात करा, लॉक नहीं निकाल सका गैस। कल को बोले तो जरा चार्जिंग का, फोन में चार्जिंग कम था, नहीं निकाला। अभी घर का नया बोल के निकाला। फिलहाल सस्पेंस रहता गैस, वो वॉशिंग मशीन कैसा रहता ताजा ना लिए, आने के बाद बताता हूँ। मस्त है गैस वॉशिंग मशीन, उसका फीचर्स भी मस्त है, कम प्राइस में अपने को मिला। प्राइस भी जब वॉशिंग मशीन में था ना, जब भी सबको रिलीज करता हूँ गैस। फिलहाल अभी शॉप पर जाता हूँ, अभी पापा है ऊपर, जाके कपड़े बदल के अपन शॉप को जाएंगे। कुछ मुंह हाथ धो लिया गया, फ्रेश हो गया। अभी फिलहाल अपन शॉप संभालते हैं, अभी जाके मस्त सनसेट है गैस। अभी जाता हूँ शॉप संभालता हूँ। देखो बोले तो पापा सामान लाने जा रहे, चलो अभी जाते हैं अपन। गैस अभी शॉप तो क्लोज कर दिया, अभी 11 बज गए गैस। मेरी बहन भी मैं ऊपर जा रहे, खाएंगे। खाने में क्या बना है देखेंगे जाके। घर पे तो आया, अभी फिलहाल अभी खाना बन रहा है। ऑलरेडी मेरी मम्मी बना के रख दी है गैस। क्या बना है? आलू की सब्जी गैस। फिलहाल पापा के वास्ते बना रही है, कल के वास्ते इडली का आटा गूंद दिया मशीन में। फिलहाल अभी जाके अपन खाते हैं। इस फिलहाल यहाँ पे बैठ के मेरी मम्मी सब्जी काट रही है। टाइम देखो 12 बजने आ रहे हैं और मैं सो जाओ जाके, कल सुबह बनाओ। जाओ मम्मी। फिलहाल वो सब्जी काटे तक मेरी मम्मी नहीं मानती है,
फिलहाल ये तो जाके एडिट करता हूँ, ब्लॉग तो एंड करता हूँ बस। आई होप आपको ब्लॉग पसंद आएगा, पसंद आएगा लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, टाटा बाय बाय।